मैं हूं अनामिका सिंह और आप देख रहे हैं इंडिया नाउ। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा रत्नागिरी पर्वत राजगीर स्थित नवनिर्मित आकाशीय रज्जु पथ का उद्घाटन किया और इसी के साथ रत्नागिरी पर्वत के ऊपर 8 सीटर का रोपवे का शिलान्यास हो गया है। वहीं उनके साथ उप मुख्यमंत्री तारकेश्वर प्रसाद एवं पर्यटन मंत्री नारायण प्रसाद एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के मंत्री नीरज कुमार सिंह भी कार्यक्रम में उपस्थित रहे। साथ ही इस समारोह में नालंदा के माननीय सांसद, विधायक गण एवं विधान पार्षद गण भी उपस्थित थे। का आज शुभारंभ किया जा रहा है की शुरुआत नहीं होती है और हमने अपनी यात्रा की शुरुआत कर दी है।